हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर वेरी फाइन. सो माय डियर स्टूडेंट्स, टुडे आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट अ वेरी फैमिलियर टॉपिक दैट वी हैव स्टडीड फ्रॉम अर्लियर स्टडीड इन अर्लियर क्लासेस ऑल्सो. दैट टॉपिक विल स्टार्ट फ्रॉम सेकेंड क्लास बाय द टॉपिक ऑफ नेमिंग वर्ड्स. टुडे आई एम गोइंग टू टेल यू अगेन अबाउट दिस टॉपिक. Just listen it carefully and do the revision of that topic. First of all, see what is noun. A noun is the name of person, place, animal, thing or event. Okay, you all know ki name of person, place, animal, thing ke naam ko noun kehte hain. All the naming words are called noun. Koi bhi naming word hai to usko hum kya bolte hain? Nouns. So see the examples. Indian satellite launches station Thumba is near Trivandrapuram. Here, Indian satellite station Thumba, Trivandrapuram. These all are names. So, these are the nouns. China and India are two most populous countries of the world. Okay, China, India is the name of country. That's why this is a noun. There are five kinds of noun. These are proper noun, common noun, collective noun, abstract noun and material noun. See here, first topic, that is proper noun. Proper noun is the name given to a particular person, place or a thing. किसी particular person, place और thing को जब हम नाम दे देते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? Proper noun. जिस भी चीज़ का proper name होता है. See here example, India is our country. अब India is the name of country. इसको हमने नाम दे दिया, इसीलिए ये proper noun है. और proper noun का एक और main rule होता है कि वो capital letter में लिखा जाता है हमेशा. Second, see here, Yamuna river flows in Delhi. Yamuna is the river name, that's why it is written as in capital letter, or this is a proper noun. Delhi is the name of place, that's why it is written as a capital letter, and this is the name of place. He belongs to Punjab. Punjab is also a proper noun here. Like this, one practice exercise is given over here. This you have to do in your notebook. ठीक है, ये आप अपनी नोटबुक में करेंगे एंड इसकी आंसर्स मुझे करके, मैं अभी आपको डिक्टेट भी कर देती हूँ, एंड यू विल डू दिस आंसर्स इन योर नोटबुक एंड प्रैक्टिस इन योर नोटबुक ओनली. सर्कल द प्रॉपर नाउन इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस. फर्स्ट इज अल्बर्ट वांट्स टू लर्न फ्रेंच. अब अल्बर्ट इज़ द नेम ऑफ अ पर्सन, ये हमारा प्रॉपर नाउन है. फ्रेंच इज़ द नेम ऑफ लैंग्वेज, तो ये भी हमारा प्रॉपर नाउन है. ऐसे ही मिसेस शर्मा टीचेस अस इंग्लिश एंड मैथ. अब मिसेस शर्मा नेम है उनका, ठीक है, किसी पर्सन का, एंड दिस इज़ द प्रॉपर नाउन. Radha has won a many prizes in the quiz competition. Radha is the name of person, so this is also a proper noun. And here in the second sentence, English and maths. English and maths are the subject name, that's why this is also a proper noun. English or math bhi proper noun hai. This year fourth question, Ravi has eaten many chocolates and biscuits. So Ravi kya hai? Name hai person ka, isiliye wo proper noun hai. Like this you will do all the exercise. After that, we will see common noun. Second noun is common noun. What is common noun? Common noun kya hota hai? Common noun is the name given in common to every person, place or thing of the same class or kind is called a common noun. ठीक है, birds fly in the sky. अब birds क्या है? Birds is तो name नहीं है ना, proper नाम नहीं है किसी का, तो this is a common noun. जो बर्ड्स आसमान में पक्षी उड़ रहे होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? बर्ड्स. तो बर्ड्स कॉमन नाउन, हम सबको पता है बर्ड्स के बारे में, वो कॉमन है इसीलिए ये कॉमन नाउन है. द ट्रेन ड्रू एट द प्लेटफॉर्म एट 9:09. अब ट्रेन क्या है? ट्रेन का यहाँ नाम नहीं दिया. अगर यहाँ पे शताब्दी एक्सप्रेस नाम दिया होता तो वो प्रॉपर नाउन होता. सिर्फ ट्रेन बताया, तो ट्रेन हम सबको पता है. शताब्दी एक्सप्रेस किसी किसी को नहीं भी पता होती, किसी को पता भी होती है. तो दैट वाज द प्रॉपर नाउन. प्रॉपर नाउन वो होते हैं जो कि हमें पता हो, जिनके नेम सिर्फ नेम होते हैं, जो हमें हमें पता नहीं होते, बताए जाते हैं. एंड हेयर द कॉमन नाउन इज कॉमन नाउन दिस वी नो बिफोर. द बॉयज़ एंड गर्ल्स गो टू प्ले टू स्टडी.
हेयर द बॉयज़ एंड गर्ल्स आर द कॉमन नाउन. अगर हम बॉय की जगह नाम देते राघव राहुल रमेश तो दीज आर द नेम ऑफ बॉयज़. तो ये सारे किस कैटेगरी में आते हैं, बॉयज़ की कैटेगरी में. तो ये सारे बॉयज़ हैं तो बॉयज़ क्या है यहाँ पे, कॉमन नाउन. अब गर्ल्स में भी अगर हम नाम बोलते हैं तो वो प्रॉपर नाउन हो गया. अगर उन सबकी हम कैटेगरी ले लेते हैं, ऑल टुगेदर बोलते हैं ये कौन है तो दीज आर गर्ल्स, तो गर्ल्स यहाँ पे कॉमन नाउन है. गर्ल्स हमें सबको पता है, बॉयज़ हम सबको पता है, लेकिन हमें ये नहीं पता राहुल कौन है, रमेश कौन है. जो हमारा अगर फ्रेंड है तब हमें पता है, अदरवाइज़ वी डोंट नो. नाउ द सिटीज़ इन आवर कंट्री आर क्वाइट बिग. अब सिटीज़ जो है, सिटीज़ हमें पता है कि हमारी इंडिया में है. अब अलग अलग सिटीज़ के नाम अगर यमुनानगर अम्बाला चंडीगढ़ ऐसे दिए होंगे तो दैट वॉज़ प्रॉपर नाउन, वो क्या हो जाएंगे, प्रॉपर नाउन हो जाएंगे. बट यहाँ पर सिर्फ सिटीज़ लिखा है तो सिटीज़ इज़ द कॉमन नाउन, सिटीज़ कॉमन नाउन है. तो लाइक दिस यू हैव टू डू इन दिस प्रैक्टिस एक्सरसाइज. यहाँ पे भी देखो इंडिया पाकिस्तान जापान नेपाल ये सब क्या हैं, किस चीज़ के नेम हैं, दीज आर द नेम ऑफ कंट्री. तो हम यहाँ कंट्री लिख देंगे. लाइक दिस यू हैव टू गीता रामायण कुरान बाइबल ये क्या है, होली बुक है. तो हम यहाँ लिख देंगे होली बुक. हिस्ट्री इंग्लिश मैथ साइंस ये सारे क्या हैं, सब्जेक्ट. तो वी कैन राइट सब्जेक्ट हेयर. दिल्ली चंडीगढ़ चेन्नई ये क्या है, दिल्ली चंडीगढ़ चेन्नई मेट्रोपोलिटन सिटी है, हम इसको सिटी दे देंगे नाम. ठीक है, यहाँ पे सिटी दे देंगे. सीता आरती शीला पूजा ये सब गर्ल हैं तो हम गर्ल का नाम दे देंगे. राम श्याम हैरी हैप्पी ये बॉय के नेम है तो बॉय दे देंगे. तो लाइक दिस कॉमन नाउन प्रैक्टिस यू कैन डू. नाउ सी द थर्ड क्वेश्चन, कलेक्टिव नाउन. कलेक्टिव नाउन इज़ द नेम गिवन टू द ग्रुप और नंबर और द कलेक्शन ऑफ सिमिलर पर्सन्स और थिंग्स. जो कलेक्शन किसी चीज़ के कलेक्टिव चीज़ को हम एक नाम दे देते हैं, जैसे कि यहाँ पे बहुत सारी अगर चाबियाँ पड़ी हैं, कीज़ पड़ी हैं, तो उस सब को हम इकट्ठा कर देंगे तो उसको एक बंच का नाम दे देंगे सारी कीज़ को. ठीक है ना, तो सी हियर द एग्जांपल्स ऑफ बंच बुके टीम एसेट्रा. ही वॉज वॉचिंग द फ्लीट ऑफ कार्स. अब कार्स के ग्रुप को क्या कहते हैं, फ्लीट. सारे कार्स बोलने के बजाय हम उसको एक ग्रुप बोल देंगे कि फ्लीट, देर आर फ्लीट ऑफ कार्स. ही द बंच ऑफ कीज इज़ हैंगिंग ऑन द वॉल्स. तो की के पूरे बंच को, एक गुच्छे को हम बंच कहते हैं. माई फ्रेंड गिफ्टेड मी अ बुके ऑफ फ्लावर्स. तो फ्लावर्स के ग्रुप को क्या कहते हैं, बुके, जो हम गिफ्ट भी करते हैं, है ना, जब हमारा कोई गेस्ट आता है हमारे यहाँ. द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वर ऑथराइज टू टेक एक्शन. अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मतलब जब हम इंटरव्यू लेते हैं तो 4-5 पर्सन बैठे होते हैं, कोई भी आपने कहीं पे देखा होगा टीवी में इंटरव्यू होते हैं, तो उन सब 4-5 पर्सन के ग्रुप को हम बोर्ड कह देते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. ठीक है, दिस इज़ कॉल्ड अ कलेक्टिव नाउन. सी हियर द सम एग्जांपल्स, प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस आर गिवन ओवर हियर, यू कैन डू दैट. आई विल सेंड द आंसर की विद दिस. नाउ एब्स्ट्रैक्ट नाउन, फोर्थ इज एब्स्ट्रैक्ट नाउन. An abstract noun is the name given to something which we can neither see nor touch or smell, but we can only think about it or feel about it. An abstract noun names qualities in persons, animals or things. Kindness, courage, headache, music, honesty, etc. So, my dear student, abstract noun is the feeling. Abstract noun क्या होती है, जिसको हम टच नहीं कर सकते, ठीक है, देख नहीं सकते, स्मेल नहीं कर सकते, वी जस्ट फील इट. तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन ये वर्ड्स होते हैं, जैसे कि काइंडनेस, करेज, हेडेक, म्यूज़िक. अब काइंडनेस अच्छाई को हम को देख तो नहीं सकते ना, उसको मेजर भी नहीं कर सकते. तो और ऐसे ही हेडेक हमें कितना हो रहा है, हम सिर्फ बता सकते हैं कि हाँ भी थोड़ा है, ज़्यादा है, बट वी कांट मेजर इट. दिस इज़ कॉल्ड अ एब्स्ट्रैक्ट नाउन. वी कैन फील इट बट वी कांट टच इट. अब नाउ सी द सम प्रैक्टिस एक्सरसाइज हेयर, फिलिंग द ब्लैंक्स विद एब्स्ट्रैक्ट नाउन फ्रॉम द बॉक्स. द डैश ऑफ हिज एम्प्लॉयज इज इम्पॉर्टेंट टू डॉक्टर बख्शी. तो डैश ऑफ हिज एम्प्लॉयज इज इम्पॉर्टेंट टू डॉक्टर बख्शी. तो क्या आएगा, डॉक्टर बख्शी के लिए उसकी एम्प्लॉयज का क्या चीज़ है, हेल्थ ऑफ हिज एम्प्लॉयज इज इम्पॉर्टेंट टू डॉक्टर बख्शी. सो लाइक दिस यू हैव टू फिल एब्स्ट्रैक्ट नाउन वर्ड्स इन दिस ब्लैंक्स. ठीक है, नाउ सी हियर लास्ट नॉट द लीस्ट नाउन इज मटीरियल नाउन.
the name given to the name of the matter or the substance of which the things are made of is known as material noun. जो कि materials के name होते हैं उसको हम, जिस material से हम कोई चीज़ बनाते हैं उसको हम कहते हैं material noun, उसके name को हम कहते हैं material noun. It can be an article of food or drink. Food or drink भी हो, कुछ भी हो सकता है वो. These are the raw elements or object that exist in nature like mud, silk, wheat, iron, rice, gold, butter, etc. तो ये एक मटेरियल है जिससे कि हम चीज़ बनाते हैं. जैसे कि एग्जांपल है, द सोफ़ा सेट वाज मेड ऑफ स्टील. सोफ़ा सेट किससे बना है, किस मटेरियल से बना है, स्टील से. स्टील क्या है, मटेरियल नाउन हेयर. स्टील वर्ड क्या है, मटेरियल नाउन. द स्वेटर इज़ मेड ऑफ वी. स्वेटर किससे बना है, वूल से. तो वूल इज़ मटेरियल नाउन हेयर. आई डू नॉट लाइक फूड विद लॉट्स ऑफ ऑयल एंड बटर. तो ऑयल एंड बटर इज़ वॉट, मटीरियल. दिस इज़ अ मटीरियल नेम, ठीक है, जिससे हमने कोई चीज़ बनाई है. माई क्लासरूम टेबल इज़ मेड ऑफ वुड. अब वुड क्या है, वुड इज़ मटीरियल नाउन. यहाँ पे जो क्लासरूम टेबल है, क्लासरूम टेबल हम कॉमन नाउन में आ जाएगा, ठीक है. इन सब के बारे में हमें पता है, क्लासरूम टेबल जो है वो कॉमन नाउन हो गया. वुड किससे बना है, किस मटीरियल से बना है, वो मटीरियल नाउन हो गया, ठीक है. यहाँ पे फूड, थर्ड सेंटेंस में फूड क्या है, कॉमन नाउन हो गया. ऑयल एंड बटर हो गया मटेरियल. ऐसे ही स्वेटर, सेकंड सेंटेंस में स्वेटर कॉमन नाउन हो गया, वूल हो गया मटेरियल. अब आप बोलोगे कि स्वेटर भी तो नेम है. हाँ जी बेटा, नेम है, बट ये मटेरियल का नाम नहीं है ना, ये वूल मटेरियल है जिससे स्वेटर बना है. बट स्वेटर कॉमन नाउन है, कॉमनली हमें सबको पता है स्वेटर क्या होता है, ठीक है. So like this you have to do the practice exercise here also. I will send you the answer key to match it. Like this questions will come in your periodic test. इस जो है, जैसे इसमें practice exercises दी हुई है, इस type से आपके periodic test में questions आएंगे. Thank you. Have a nice day.